कृष्ण और एक छोटी सी चिड़िया की कहानी। यह कहानी महाभारत के समय की है। महाभारत के युद्ध की प्रारंभ से पहले कुरुक्षेत्र की भूमि को समतल बनाया जा रहा था। भूमि को युद्ध के लिए तैयार किया जा रहा था। पेड़ों को हटाया जा रहा था। युद्ध से एक दिन पहले श्री कृष्ण और उनके मित्र अर्जुन भूमि का मुआयना करने गए कि कुरुक्षेत्र की भूमि को किस तरह तैयार किया जा रहा है। वह वहां पहुंचे ही थे कि एक चिड़िया उनके चरणों में आकर गिर गई कि हे कृष्ण, मैंने क्या गलती की है जो आप मुझे सजा दे रहे हैं। इस भूमि को युद्ध के लिए तैयार तो किया जा रहा है, किंतु पेड़ों को हटाया जा रहा है और उस पेड़ पर मेरे घोंसले थे और उन घोंसलों में मेरे नन्हे मुन्ने बच्चे थे जो आज पेड़ सहित जमीन पर पड़े हैं। यह युद्ध तो कौरवों और पांडवों के बीच का है, तो इसमें हमें क्यों सजा दी जा रही है। यह बात सुनकर कृष्ण ने कहा, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। ये समय का पहिया है जो हर तरह से चलता है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। ये नियति का खेल है। तो इतना सुनकर चिड़िया रुआसी होकर बोली कि अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो मुझे एक आज्ञा दे दीजिए। तो यह बात सुनकर कृष्ण बोले, जी कहिए। इतना सुनकर चिड़िया ने अपने आंखों में आंसू भरकर बोला, मैं आप पर भरोसा तो कर सकती हूँ ना प्रभु, मैं आप पर विश्वास कर सकती हूँ। तो ये बात सुनकर कृष्ण ने बोला, हाँ बिल्कुल कर सकती हो। अगले ही दिन युद्ध शुरू हो गया। युद्ध प्रारंभ होने से पहले कृष्ण ने अर्जुन से उनका बाण मांगा, उनका धनुष मांगा। ये बात सुनकर अर्जुन ने कहा, केशव, तुमने तो प्रतिज्ञा ली थी कि तुम युद्ध में ना ही बाण उठाओगे, ना ही शस्त्र, ना ही अस्त्र, फिर तुम्हें मेरा धनुष बाण क्यों चाहिए। लेकिन वह कृष्ण की आज्ञा थी तो उन्हें धनुष बाण देना पड़ा। तो कृष्ण ने धनुष पर बाण चढ़ाया और उस हाथी की तरफ निशाना लगाया जिसने उस पेड़ को तोड़ा था जिस पर घोंसला बना हुआ था। जैसे ही वो बाण छूटा तो वह बाण हाथी के घंटी पर जाकर गिरा जो कि जमीन पर गिर गई। ये देखकर अर्जुन बोले कि हे केशव, लगता है आपका निशाना चूक गया, लाइए आपका कार्य मैं कर देता हूँ। तो इस पर कृष्ण ने कहा, नहीं मित्र, मेरा कार्य हो चुका है। 18 दिनों तक युद्ध चला। पांडवों की जीत हुई। युद्ध के पश्चात उस मैदान को साफ किया जा रहा था। जो भी तहस नहस हुआ था उसे समेटा जा रहा था। और फिर एक बार श्री कृष्ण अर्जुन के साथ उसी भूमि पर पहुंचे और अर्जुन से कहा कि हे मित्र, आप मेरे रथ से उतरकर वो जो घंटी आपको दिख रही है उसे हटा दीजिए। अर्जुन ये देखकर हैरान रह गए कि 18 दिन तक ये युद्ध चला लेकिन ये घंटी अब तक यहीं पर है। लेकिन अर्जुन को इस बात का आश्चर्य भी हुआ कि हम युद्ध जीत चुके हैं और मैं जाकर उस मैदान की सफाई करूं, उस पर पड़ी हुई घंटी को उठाऊं। लेकिन यह केशव की इच्छा थी, केशव का आदेश था, इसलिए अर्जुन गए और उस घंटी को हटाया। अर्जुन ने जैसे ही उस घंटी को हटाया, यह देखकर उनकी आंखें नम हो गईं कि उस घंटी के नीचे वह चिड़िया और उसके नन्हे मुन्ने बच्चे थे जो कि चिड़िया उनसे मदद मांगने आई थी। 18 दिन तक वो युद्ध चला लेकिन उन चिड़िया और उन नन्हे बच्चों को कुछ नहीं हुआ क्योंकि वह घंटी उनके ऊपर थी। श्री कृष्ण ने पहले ही उस घंटी को उनका सुरक्षा कवच बना दिया था। उस समय तो अर्जुन को ये बात समझ नहीं आई थी जब चिड़िया ने कहा था कि हे प्रभु, मैं आप पर तो विश्वास कर सकती हूँ ना। किंतु यह दृश्य देखकर उनको ये बात समझ आ गई कि श्री कृष्ण पर भरोसा करने वाले कभी भी परेशानी में नहीं पड़ते, कभी भी अकेले नहीं पड़ते, कभी भी कोई कष्ट में नहीं पड़ते। भले ही कितना भी बड़ा कष्ट क्यों ना हो, श्री कृष्ण हमेशा उनके साथ रहते हैं। कहानी बहुत छोटी है किंतु बहुत बड़ा सबक सिखाती है कि हमारे जीवन में कोई भी परिस्थिति क्यों ना आ जाए, कितनी भी कठिन परिस्थिति क्यों ना आ जाए, हमें हमेशा प्रभु पर भरोसा रखना चाहिए। हमें हर चीज़ को परमेश्वर पर छोड़ना चाहिए क्योंकि वो हमारे उद्धार करता है। वो जैसा चाहेंगे हमारे जीवन में वैसा ही होगा और प्रभु की इच्छा हमारे लिए आदेश होना चाहिए। प्रभु हमारे लिए कभी कुछ गलत नहीं कर सकते। वो हमेशा हमारे भलाई के लिए ही सोचते हैं। चाहे थोड़ा सा कष्ट देने के बाद वह हमें ज़्यादा सुख देना चाहते हो तो थोड़े से कष्ट को सहकर बड़ा सुख लीजिए। प्रभु को मत कोसिए किंतु उन पर विश्वास रखिए।